अस्सलाम वालेकुम, आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हैं चांदनी ट्रेडर्स काना वाली ब्रांच से। आज आपके लिए लेके हैं एग्जॉस्ट फैन मेटल में 2 in 1 BLDC इन्वर्टर। ये 220 पे भी चलेगा और 12 वोल्ट पे भी चलेगा, दोनों ऑप्शन है। सोलर प्लेट पे भी इसको चला सकते हैं और कॉपर वाइंडिंग इसकी मोटर है, बेहतरीन स्टाइल के अंदर बना हुआ ये वाला। इसके अंदर साइज़ भी आपको मिल जाएंगे, छोटा बड़ा 3 साइज़ है इसके अंदर मिल जाएंगे। और इसकी स्पीड कंट्रोल भी है, डोरी लगी हुई है, आप कम भी कर सकते हैं, ज़्यादा भी कर सकते हैं, हाई पे भी कर सकते हैं। और 3 साल की इसकी रिप्लेस की वारंटी है। और साइज़ भी आपको मिल जाएंगे, 10 इंच का भी साइज़ मिल जाएगा, 12 का भी मिल जाएगा, 18 का, तीनों साइज़ मिल जाएंगे और तीनों इन्वर्टर के अंदर मिलेंगे आपको। और अगर आप ख़रीदना चाहते हैं तो हमारा नंबर है 03074451 762, काना वाली ब्रांच का नंबर है ये। शुक्रिया।